हमें गरीब समझा है क्या? हर महीने अंबानी को 299 देता हूँ। कुछ लोग काम ही डांट खाने वाले करते हैं। जब वाइफ ने एक बार कह दिया कि वो 5 मिनट में तैयार हो जाएगी, तो फिर 15 मिनट बाद पूछने की जरूरत क्या है कि और कितना टाइम लगेगा। बड़ा धर्म संकट आया है मित्रों। एक लड़की कल बोली, तुम चश्मे में अच्छे नहीं दिखते और मुझे चश्मे के बिना लड़की नहीं दिखती। अब बताओ क्या करूं मैं। गुलशन अपने बाल कटवाने बार्बर शॉप में पहुंचा। नाई ने बाल काटने शुरू किए। इतने में ही एक बहुत ही सुंदर औरत दुकान में आई। गुलशन बोला, नमस्ते जी, अगर बुरा ना माने तो एक बात कहूं। औरत बोली, जी कहिए। गुलशन बोला, आप बहुत सुंदर है। औरत बोली, शुक्रिया। गुलशन बोला, क्या आज शाम को हम कहीं मिल सकते हैं? औरत बोली, जी नहीं, मैं शादीशुदा हूँ। गुलशन बोला, पति से कह देना कि सहेली से मिलने जा रही हूँ। औरत बोली, आप खुद कह दो, वही इस समय आपके बाल काट रहे हैं। गुलशन अब गंजा है।